बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है आजकल मौसम सर्द है, खुश्क हवाएं चल रही हैं और खुश्क हवाओं के साथ अक्सर आपने देखा है कि गला खुश्क हो जाता है। गला खुश्क हो जाता है और साथ में खुश्क खांसी आती है। खांसी करते करते होता ये है कि फेफड़ों के नीचे दर्द होनी शुरू, पसलियों के आसपास दर्द होनी शुरू हो जाती है। मरीज़ को दमकशी की शिकायत हो जाती है, इस हद तक खांसी ज़्यादा आती है। तो इस कैफियत को मद्देनज़र रखते हुए मैं आपके साथ एक नुस्खा शेयर करने वाला हूँ। उसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ताला आपके ये मसाइल काफ़ी ठीक हो जाएंगे। नाज़रीन, सबसे पहले समझ लेना चाहिए कि खांसी क्या है, खुश्क खांसी है क्या। खांसी है क्या? फेफड़ों के अंदर जो चीज़ें जम जाती हैं, फेफड़े उसको निकालने के लिए कि जो हरकत करते हैं, ठीक है, उसका नाम है खांसी। मतलब बलगम निकालने के लिए फेफड़ों का वर्क करना, इसका नाम खांसी है। और लोगों को खांसी, जिन लोगों को खांसी खुश्क आती है उनका सांस फूल जाता है। सांस फूलने से मरीज़ की ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है, हार्ट बीट तेज़ हो जाती है, मरीज़ बहुत परेशानी का बायस महसूस करता है। तो नाज़रीन, इसके लिए जो नुस्खा मैं आपको बताने वाला हूँ वो आप लिख लें, आपको बड़ी आसानी के साथ 50 से मिल जाएगा, ठीक है। मुलट्ठी 10 ग्राम, सौंफ 10 ग्राम, हल्दी 10 ग्राम और मिश्री 5 ग्राम। इन चारों चीज़ों का ब्रेक कर लें, आपके पास बहुत ही बेहतरीन सफ़ूफ बन जाएगा। उस सफ़ूफ की मिकदार खुराक नाज़रीन आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच दोपहर और आधा चम्मच शाम, नीम गर्म पानी के साथ। नीम गर्म से मुराद गर्म पानी। साथ में अगर आप शहद मिला लेते हैं तो उसका फ़ायदा ज़्यादा होगा और उससे ना ये जो फेफड़े के अंदर खुश्की ये जल्दी कवर हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ आप चावल, दही, लस्सी, ठंडा पानी, जूस बोतल से परहेज़ करें। ये उन लोगों के लिए बेहतरीन नुस्खा जो जगह जगह से मेडिसिन लेके परेशान हैं, खुश्क खांसी ख़त्म नहीं हो रही, ठीक है, उनके लिए बेहतरीन नुस्खा है। हाँ, जिन लोगों के फेफड़ों के अंदर बलगम बहुत ज़्यादा जम चुकी होती है और ज़्यादा बलगम होती है, उनके लिए नुस्खे और होते हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ नुस्खा है खुश्क खांसी के लिए। इसके साथ चावल, दही, लस्सी, ठंडा पानी, जूस बोतल से आप परहेज़ करेंगे। इस्तेमाल चीज़ें जो करेंगे उसमें बकरे का गोश्त, मछली का गोश्त, चिकन या देसी मुर्गी, ये आप खाएंगे। साग बहुत बेहतरीन चीज़ है। मतलब गरम और तली वाली चीज़ें आप खाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका मसला ठीक हो जाएगा। और ये मसला उन लोगों को होता है जिनका मिजाज के अंदर या फेफड़ों के अंदर खुश्की और सर्दी हो जाए। खुश्की और सर्दी को जब हम ख़त्म करेंगे तो ये मसला आपका इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा। इस तरह से आप ये खांसी खुश्क से बच सकते हैं, खुश माहौल से बच सकते हैं।